जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो कंप्लीट यहां पे जानेंगे कि किस तरीके से आपको टाइपिंग करनी चाहिए, कौन कौन सी गलतियों से आपको बचना है और कैसे आप फास्ट टाइपिंग कर सकते हैं और टाइपिंग करने का सही तरीका क्या हो सकता है। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप चाहते हैं कि आपका बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में सिलेक्शन हो तो आपको ये पूरी चीजों को समझना जरूरी है। तो पूरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, आप सभी को सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। साथ ही में मैं यहाँ पे टाइपिंग करके भी आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको ये क्लियर हो जाएगा कि मेरी टाइपिंग की स्पीड कितनी आती है और इतनी जो स्पीड निकल के आ रही है वो कितने दिन में मेरी हो गई स्पीड। तो सारी चीजें मैं आप सभी को बताऊंगा। तो साथ ही में ये भी जानेंगे कि किस तरीके से आपकी टाइपिंग होती है, साथ ही में ये भी जानेंगे कि किस तरीके से आपकी टाइपिंग होती है, बैक स्पेस यूज होता है नहीं होता, वो सारी चीजें। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो अपना टाइम सेट किया हुआ है वो 5 मिनट का टाइम सेट किया हुआ है। 10 मिनट काफी लंबी वीडियो हो जाएगी, इसीलिए मैंने 10 मिनट का टाइम सेट ना करके 5 मिनट का टाइम सेट किया है, जैसे कि मैं आप सभी के सामने ये डेमो दे पाऊं। तो आपका जो टाइम होता है वो 10 मिनट का आपको टाइम दिया जाता है और वहां पे 350 वर्ड आपको लिखने होंगे इंग्लिश में, हिंदी में लिखने होंगे तो 300 वर्ड लिखने होंगे। 300 वर्ड के साथ भी की स्ट्रोक मैटर करता है, यानी कि 5 लेटर से मिलके जो शब्द बनेगा वही आपका एक काउंट होता है। मान के चलिए कि आपने एक बार इस लिख दिया और एक बार आर लिख दिया तो ये दोनों को मिला के एक बनेगा। अगर आप ये सोचते हैं कि 2 शब्द आपके लिख गए, 2 वर्ड आपके लिख गए, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें 2 लेटर हैं और आर में आपके 3 लेटर हैं। तो इसी तरीके से आपको दोनों को मिला के केवल एक जो आपका वर्ड होगा वो काउंट किया जाएगा। तो सबसे पहली बात तो ये हो गई। अब इसके बाद यहाँ पे आपको टाइपिंग करके दिखा देते हैं। ये वाला जो सॉफ्टवेयर मैं यूज करूंगा ये आपके लिए इसलिए बढ़िया है क्योंकि आपका जो वर्ड होता है अगर उस वर्ड में कोई मिस्टेक है तो जब तक आप स्पेस यूज नहीं करते तब तक आप बैक स्पेस यूज कर सकते हैं यहाँ पे, और जैसे ही आप उस वर्ड को कंप्लीट कर देते हैं उसके बाद आपका बैक स्पेस ऑटोमेटिक लॉक हो जाता है। तो इसी तरीके से आपको टाइपिंग करनी है जिससे कि आपकी टाइपिंग स्पीड काफी अच्छी हो जाए। तो अब यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ और आप सभी को दिखाता हूँ, और 5 मिनट का टाइम यहाँ पे लिया है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको वेबसाइट भी यहाँ पे दे दूंगा कि किस तरीके से आपको लिखना है। तो चलिए सबसे पहले मैं लिखने पर फोकस करता हूँ, जैसे कि मेरी स्पीड वगैरह सारी चीजें ठीक आए। साथ ही में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि कितने वर्ड की आपकी माफी होती है। तो पहले मैं लिख लेता हूँ।
अब जैसा कि आप यहाँ पे रिजल्ट में देख सकते हैं, रिजल्ट आप सभी को यहाँ पे क्लियर दिख रहा होगा आई होप। तो यहाँ पे आप रिजल्ट देखेंगे, रिजल्ट में आपको दिखा रहा है 49 वर्ड पर मिनट यहाँ पे मेरी स्पीड दिखा रहा है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो टोटल जो करेक्ट वर्ड मैंने यहाँ पे टाइप करे हैं वो करें 237 और 13 वर्ड जो है मैंने यहाँ पे गलत कर दिए हैं। तो अब ऐसे में मैं आप सभी को बता दूं कि देखिए 49, पहली बात तो ये कि मेरी स्पीड यहाँ पे काउंट की जाएगी कि 49 वर्ड पर मिनट। अब यहाँ पे मेरी एक्यूरेसी देखी जाएगी कि कितने वर्ड मैंने यहाँ पे गलत कर दिए, क्योंकि यहाँ पे जो आपको माफ़ी दी जाती है वो केवल 5% की माफ़ी दी जाती है। अब ऐसे में मेरी स्पीड ज़्यादा है, 35 से काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ पे 13 वर्ड, यानी कि अगर मैं 5 मिनट में अगर देखा जाए तो मुझे जो वर्ड मिलेंगे वो 7 वर्ड यहाँ पे माफ मिलते हैं, लेकिन 6 वर्ड यहाँ पे इसलिए ज़्यादा मिल जाएंगे क्योंकि जो मेरी स्पीड है वो 35 वर्ड पर मिनट से ज़्यादा है। अब मान के चलिए कि अगर आपकी 35 की स्पीड और 35 में जैसे 350 वर्ड आपने कंप्लीट लिख दिए, कंप्लीट लिखने के बाद अगर आपने उसमें 15 गलतियां कर दी तो 15 गलतियां आपकी माफ हो जाएंगी और वो 350 वर्ड ही आपके माने जाएंगे, यानी 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड ही आपकी मानी जाएगी और वहां पे आप क्वालिफाई हो जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा जरूरी होता है कि आपको अपनी गलतियों पर थोड़ा सा ध्यान रख के चलना है। अगर आपकी 5% के अंदर ही गलतियां हुई, यानी 15 वर्ड ही आपके गलत हुए, तो यहाँ पे आपके पास होने के चांसेस भी अच्छे खासे हो जाते हैं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रख के चलना है। आई थिंक 17.5 वर्ड होते हैं, सॉरी 15 कर रहा हूँ, तो 17.5 वर्ड, लगभग 17 वर्ड आपको यहाँ पे मिलेंगे गलतियों में 350 पे। वहीं पे अगर 300 जैसे हिंदी की बात हो तो वहाँ पे 15 आपको मिलेंगे। तो इसी के अकॉर्डिंग अगर ये स्पीड आपकी आती है और इतने अगर गलत भी हो सकते हैं तो आप पास हो जाते हैं। इनकेस यहाँ पे मेरी जो स्पीड होती है वो 35 वर्ड पर मिनट होती है और 13 मेरे वर्ड अगर गलत होते हैं मैं डायरेक्टली फेल हो जाता। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी, क्योंकि यहाँ पे मैंने 5 मिनट के लिए भी क्या प्रैक्टिस भी नहीं की। बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि जैसे कि मान के चलिए आप नर्वस हो जाते हैं बहुत बार, वो सारी चीज़ें आपको देखनी होती हैं। अगर यहाँ से आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या स्क्रीन पे दिख रही वेबसाइट पे जाके आप विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे आप सभी को इसकी लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से जाके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे 3 ऑप्शन आपको मिलते हैं। कस्टम टाइपिंग टेस्ट पे आप चले जाना, तो यहाँ पे जाके आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे ओपन सेटिंग जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पे टाइम अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, जैसे 1 मिनट का, 2 मिनट, 5 मिनट एंड 10 मिनट का यहाँ पे आप टाइम सेट कर लेंगे। अप्लाई सेटिंग करेंगे, ओपन सेटिंग पे फिर से क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि 10 मिनट का टाइम दिखा रहा है। इसके अकॉर्डिंग अब यहाँ पे आप टाइप करना स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि देखिए अभी मैंने लीव लिखा तो अभी मैं बैक स्पेस यूज कर सकता हूँ, बट जैसे ही मैंने लीव लिखा और स्पेस मारा तो अब मेरा जो वर्ड है वो खत्म हो गया। अब मुझे यही वाला वर्ड यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो इस तरीके से क्या होगा कि आपकी जो गलतियां करने की आदत है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी। तो इससे आपकी जो स्पीड होगी वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी और आगे भी मैं इस तरीके से आपको जो भी इससे रिलेटेड टिप्स वगैरह होंगी वो मैं आप सभी को देता रहूँगा और इसी तरीके से आपको अपनी तैयारी करनी है। आई होप इस वीडियो में आप सभी को काफ़ी इन्फॉर्मेटिव जानकारी मिली होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक जॉब अपडेट या ऐसी अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।